राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप। मानसी स्नैक्स में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मानसी स्नैक्स में आज बनने जा रहे हैं मसाला बर्गर, बहुत ही इजी वे में और बहुत ही कम सामान में। तो आप देख सकते हैं सामने मैंने 2 बर्गर रखे हैं, नॉर्मल जो आलू टिक्की वाले आते हैं ना, ये बहुत ईजिली मार्केट में मिल जाते हैं। और थोड़ी सी वेजीज़ रखी हुई है, पनीर है, पनीर को छोटा छोटा कर लिया है, थोड़ा सा गाजर है बिल्कुल बारीक कर लिया है, थोड़ी सी शिमला मिर्च है वो भी सब चॉप्ड किया है, थोड़ा सा प्याज है, थोड़ा सा टमाटर है, स्प्रिंग अनियन है। टमाटर का मैंने बीज निकाल दिया है, तो आप भी कोशिश करिएगा बीज इसका निकाल लीजिएगा। गैस पे एक पैन रख दिया है, गैस ऑन कर दिया है। अब इसमें हम 1 चम्मच वेजिटेबल ऑयल डालेंगे। पैन में मैंने 1 चम्मच वेजिटेबल ऑयल डाल दिया है और थोड़ा सा बटर डाल देंगे। अब इसमें हम अपनी बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। प्याज डाल दिया है, प्याज को 5 से 6 सेकंड हल्का सा सौटे करेंगे। बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन, डार्क ब्राउन ऐसा हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ 5 से 6 सेकंड। 5 से 6 सेकंड हो गए हैं। अब अपने हम शिमला मिर्च और गाजर को डाल देंगे। शिमला मिर्च और गाजर डाल दिया है, इसको भी बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाए ताकि इसमें ज़रा सा भी कच्चापन ना रहे, नहीं तो बच्चे नहीं खाएंगे। एक्चुअली बर्गर वगैरह तो मिलता है सब, उसमें कच्ची सब्जियां रहती हैं, बट मैं ये अलग तरीके का बना रही हूँ तो बच्चे जिससे खाएं। कोई भी सब्जी को फेंके ना, आपने देखा, इसीलिए मैंने सारी सब्जियों को बारीक चॉप्ड किया हुआ है। तो आप इस तरह एक बार ज़रूर बनाइएगा अपने बच्चों के लिए, बहुत ही हेल्दी बन के तैयार होगा ये। तो इसलिए इसको हम थोड़ा सा गला देंगे। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे। शिमला मिर्च और गाजर होने के बाद मैंने इसमें टमाटर डाल दिया है। टमाटर भी अब 5 से 6 सेकंड में हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, फिर हम अपने पनीर डाल देंगे। टमाटर सॉफ्ट हो गया है, अब हम अपने पनीर डाल देंगे और इसको भी डाल के कम से कम 5 से 6 सेकंड भूनेंगे। 5 से 6 सेकंड बाद इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो डालेंगे। पिज़्ज़ा वगैरह में जो डालते हैं, पिज़्ज़ा के साथ मिलता है, आप देख सकते हैं मेरा पैकेट भी वही है, मेरे पास वो पड़ा था, मैं वो डाल रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा ग्रीन चिली सॉस, थोड़ा सा रेड चिली सॉस, एक चम्मच डाल के इसको भी मिला लेंगे। फिर ऊपर से मैंने स्प्रिंग अनियन डाल दी है। मसाला हमारा तैयार हो गया है। अब गैस हम बंद कर देंगे। मैंने अपना मसाला पूरा निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। उसी पैन में थोड़ा सा बटर और डाला है और इस पर थोड़ा सा बिल्कुल हम कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। ये तीखी नहीं होती जैसा कि आपको पता है, सिर्फ कलर अच्छा देती है। अब इस पर हमें क्या करना है, जो हमारा पाव है उसे हम सेक लेंगे। हमारे जो पाव हैं हम इसको इस पर करके अच्छे से सेक लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने अपने पाव को और दोनों साइड वाले पाव को, ये नहीं कि एक साइड का सेकना है, दोनों साइड वाले पाव को सेक लिया है। अब जो हमने अपना मिक्सचर बनाया था वो हम एक साइड पे रख देंगे। आप देख सकते हैं मैंने एक साइड पे अपना जो मसाला तैयार किया था वो रख दिया है। अब इसके ऊपर हम ग्रेट किया हुआ चीज़ थोड़ा सा डाल देंगे। ग्रेट किया हुआ ये हमारा चीज़ है, इसको डाल देंगे। यकीन मानिए, अगर आपने एक बार इस तरह बर्गर अपने बच्चों को बना के खिला दिया तो आपके बच्चे डेली मांगेंगे। और आप देख सकते हैं ये कितना हेल्दी है ना, ये इसमें आलू टिक्की भी नहीं है, आलू का कोई यूज़ नहीं है, सारी वेजीज़ हैं। तो एक बार इस तरह ज़रूर बनाइएगा। हमने चीज़ लगा दिया है, अब हम इसको इसके ऊपर रख के और फिर से उसी तवे पे इसको हम एक बार फिर से सेकेंगे। आप देख सकते हैं तवा पे मैंने बटर डाल दिया है ताकि इसको हम सेक सके अच्छे से। अब हम अपना बर्गर इसको इसी मेल्ट हुए बटर में अच्छे से पलट पलट के दोनों तरफ सेकेंगे। मैंने अपने दोनों बर्गर उस पर डाल दिए हैं और दोनों साइड, इसीलिए मैंने बटर थोड़ा सा ज़्यादा डाला था। दोनों साइड उलट पलट के बटर पहले जाता कि उसमें पूरा लग जाए और फिर इसको मीडियम, बिल्कुल लो गैस, लो या मीडियम गैस पे इसको हम अच्छे से पूरा दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं बिल्कुल क्रिस्पी हो गया है, दोनों साइड से अच्छा सा सिक गया है। अब मैं गैस बंद कर रही हूँ और सर्व करके दिखाती हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने अपने बर्गर को एक प्लेट में निकाल लिया है, टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। और ये केचप भी मेरा घर का बना हुआ है। मैं इसको आपको बीच से कट करके दिखाती हूँ, कितना यम दिख रहा है। वैसे तो बर्गर को ऐसे ही खाते हैं, बट मैं आपको काट के इसलिए दिखा रही हूँ, आप अंदर से भी देख सकते हैं कितना बेहतरीन और कितना डिलीशियस दिख रहा है। तो आप सोचिए बच्चों को कितना पसंद आएगा। और ये हेल्दी भी बहुत है और मुश्किल से 3 से 4 मिनट में बनने वाला। तो मेरी ये मसाला बर्गर की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी एक और रेसिपी के साथ। राधे राधे दोस्तों।